राधे राधे जी आप सभी को। देखिए ये गुलदाउदी का पौधा है मेरे पास जो है, इसमें एक येलो कलर भी है, पिंक भी है, मैरून भी है। जो ये प्लांट है इसमें येलो और रेड मिक्स कलर है। बहुत ही अच्छा पौधा होता है। अगर आप रोज़ पूजा के लिए भी फूल चाहते हैं तो ये पौधा आप अपने घर में ज़रूर लगाएं। अभी तो ये छोटा है, इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्लावरिंग होती है। इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए फ्लावर आने के बाद आप इसकी जो कटिंग है वो ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।